हेलो फ्रेंड्स, इंडिया की फार्मेसी यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। अगर आपको सूखी खांसी परेशान कर रही है, गले में खराश है, आप ठीक से सांस नहीं ले पा रहे हो, गले में एलर्जी जैसा आप महसूस कर रहे हो, तो रेक्सकॉफ डीएक्स कफ सिरप इस्तेमाल कर लेना। दोस्तों, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का यह सिरप है जिसके इस्तेमाल से आप ये ड्राई कफ का इलाज कर सकोगे, गले में खराश का इलाज कर सकोगे। मेरे हाथ में यह 100 ml की बोतल है जिसकी कॉस्ट है 128 रुपये। मार्केट में आपको ये बहुत ही कम रेट में मिल जाएगा। ये जेनरिक मेडिसिन है, सिप्ला द्वारा निर्मित बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का प्रोडक्ट है। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के चुनिंदा ऐसे कंटेंट से बना है जिसके इस्तेमाल से आप आसानी से गले में खराश और सूखी खांसी का इलाज कर सकोगे। इसमें मौजूद है डेक्स्ट्रोमिथार्फन और क्लोरफेनेरामाइन मैलेट। दोस्तों, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का एंटी एलर्जिक ये सिरप है। यह आपको सिप्ला द्वारा निर्मित मिलेगा, आसानी से मेडिकल स्टोर्स में मिलेगा या फिर आप इसे ऑनलाइन परचेस कर सकेंगे। इसका एक्यूरेट डोज यहाँ पर साफ साफ लिखा है, मैं आपको बताने वाला हूँ, पढ़कर ही बता रहा हूँ, इसमें कोई अलग सा नहीं बता रहा हूँ। 5 ml बड़ों के लिए है डोज, हर चार टाइम्स आपको इसे लेना है, यानी कि 6 घंटे बाद आपको लेना है। बच्चों के लिए जो 6 साल के ऊपर है 2.5 ml उनको देना है, वो भी 4 टाइम देना है। और 2 से 6 साल तक आपको 1.25 ml 4 बार देना है। इसके लिए आपको ड्रॉपर की आवश्यकता होगी। ड्रॉपर के सहारे आप छोटे बच्चों को दे सकोगे। देखिए, सिप्ला का ये बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का प्रोडक्ट पहले ही कह चुका हूँ। अगर इसे लेने के बाद आपको कोई एलर्जी कंडीशन दिखती है या फिर कंडीशन बढ़ती है तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। इसमें मौजूद जो कंटेंट है डेक्स्ट्रोमिथार्फन और क्लोरफेनेरामाइन मैलेट यानी कि CPM, अगर आप इससे एलर्जिक हो तो इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। डोज एक्यूरेटली देना चाहिए। देखिए, फ्लेवर बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का है, इसे बच्चों से दूर रखना है। और यहाँ पर देखिए साफ साफ लिखा है, और डॉक्टर की सलाह से ही आपको ये मेडिसिन बच्चों को देना है, आपको लेना है। जेनरिक मेडिसिन है तो मैं कहता हूँ बहुत कम रेट में जेनरिक स्टोर्स में मिलेगा। केमिस्ट आप डिमांड कर सकोगे, भाई ये जेनरिक मेडिसिन है, हमें कम रेट में दे सकते। आपके और केमिस्ट के बीच में जो भी रिलेशन है वो मेंटेन रखिएगा ताकि मेडिसिन आपको बहुत कम रेट में मिल जाए। रेक्सकॉफ डीएक्स कफ सिरप नाम याद रखना, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का प्रोडक्ट है। अगर इसे लेने के बाद कोई साइड इफेक्ट आपको दिखता है, जैसे कि सांस लेने में तकलीफ, ड्राउजीनेस, थोड़ी नींद आने का अनुभव या फिर हाथ पैरों में कंपन होना, तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।